हेलो दोस्तों, आंटी की रसोई में आपका स्वागत हो। नमस्ते दोस्तों। सर्दी खांसी की बीमारी अक्सर होती रहती है। आज मैं आपको एक ऐसा घरेलू उपाय बताने जा रही हूँ जिससे आपको चंद मिनट में आराम मिल जाएगा। इसमें आपको एक अदरक, शहद और हल्दी लेनी होगी। अगर आपको उपाय अच्छा लगे तो आप इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक शेयर करें। इसके लिए अदरक इसके लिए साफ अदरक छिला हुआ चाहिए। शहद चाहिए, 2 चम्मच शहद चाहिए, 1 चम्मच हल्दी चाहिए। अदरक अदरक को कसना होगा। अब देखो, मैंने अदरक कस ली है। अब मैंने इसको हाथ में लेके और इसको निचोड़ दिया। देखिए, ये पूरा रस निकल गया। अब इसमें 1 चम्मच हल्दी मिक्स कर दें। ये देखिए, 1 चम्मच शहद मिला। अब ये पूरी तरह से मिक्स कर लेंगे। तैयार हो गया। इसमें ये घोल पूरा तैयार हो गया है। इसको 1 चम्मच सुबह, 1 चम्मच दोपहर को और 1 चम्मच शाम को ले। लेकिन इसके बाद आधा घंटे बाद पानी नहीं पीना चाहिए।